नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमरावत, योगा एक्सपर्ट, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उज्जाई प्राणायाम के बारे में, जो कि सर्दियों के लिए अत्यंत लाभकारी और महत्वपूर्ण भी है। दोस्तों, इस प्राणायाम के द्वारा सर्दी, खांसी एवं बलगम जैसी समस्या को आप आसानी से दूर कर सकते हैं। और दोस्तों, इस प्राणायाम को आज के समय में करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि सर्दी का मौसम भी है और साथ ही कोरोना जैसी गंभीर समस्या का कहर भी है। यह प्राणायाम सर्दी, खांसी एवं कफ की समस्या को आसानी से दूर करेगा। इस प्राणायाम को रेगुलर करने का अभ्यास करें। दोस्तों, अक्सर देखा गया है कोरोना की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद भी कई लोगों को कई तरह की समस्याएं होने लगी है, जैसे म्यूकस जमा होना, सर्दी या खांसी या बलगम जैसी समस्या हमेशा बनी रहना। ऐसे में गले या चेस्ट का जमा हुआ म्यूकस हम उज्जाई प्राणायाम से आसानी से दूर कर सकते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों, इस प्राणायाम के कई फायदे हैं। इस प्राणायाम को आप रेगुलर भी प्रयोग में ला सकते हैं। यह प्राणायाम तनाव एवं एंजाइटी को दूर करता है, साथ ही आपकी स्मरण शक्ति एवं एकाग्रता शक्ति को भी बढ़ाता है। थायराइड एवं हार्ट जैसी समस्या के लिए भी बहुत फायदेमंद है, साथ ही कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रण में लाता है। दोस्तों, इस प्राणायाम को रेगुलर करने का प्रयास करें, जिससे आपको अधिक से अधिक फायदे मिल सकें। अब हम सीखते हैं इस प्राणायाम को करते कैसे हैं। योगा मैट पर किसी भी कंफर्टेबल अवस्था में बैठ जाएं। पद्मासन, अर्ध पद्मासन, वज्रासन या सुखासन। इस प्राणायाम को करने के लिए दोनों नासिका छिद्रों से गहरी सांस भरना है। सांस भरते वक्त गले वाले भाग को कॉन्ट्रैक्ट करना है, अंदर की ओर सिकुड़ना है, जिससे घर्षण होगा। उस घर्षण से कुछ आवाज़ भी आएगी, उसे फील करते हुए ध्यान स्वयं पर रखना है। सांस भरने के बाद 10 से 20 सेकंड भीतर रोकने का प्रयास करें। फिर राइट नोस्ट्रल को बंद कर लेफ्ट नोस्ट्रल से सांस को पूरी बाहर छोड़ देना है। फिर से यही प्रक्रिया दोहराएंगे। गहरी सांस लेते वक्त गले को कॉन्ट्रैक्ट करें, सिकुड़ें, एक आवाज़ को फील करें। धीरे धीरे सांस नाभि तक, डायफ्राम तक अच्छे से भरें। कुछ समय रोकें, राइट नोस्ट्रल को बंद करें और लेफ्ट से सांस को बाहर छोड़ दें। पर इस प्रक्रिया को देखें और फिर करने का प्रयास करें। इस तरह इस प्रक्रिया को 8 से 10 बार दोहराने का प्रयास करें। दोस्तों, योग संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप सवाल पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगली महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।